हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? आज मैं जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहा हूँ वह एक टैबलेट है। एलर्जिक रिएक्शंस को कवर करने के लिए, स्नीजिंग एंड रनिंग नोज़ के ट्रीटमेंट के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, मेडिसिन का रिव्यू करूँ स्टार्ट। इसके पहले करूँगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें एवं बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। आइए रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं टैबलेट के ब्रांड नेम के बारे में। तो इस मेडिसिन का नाम है मोंटेयर एलसी टैबलेट। इसे सिप्ला लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। अब बात करते हैं इस मेडिसिन के कंपोजिशन के बारे में। तो इस मेडिसिन में लिवोसिट्रिजिन 5 mg एंड मोंटेरोलोकास्ट 10 mg की मात्रा में उपलब्ध होता है। अब बात करते हैं इस मेडिसिन के प्राइमरी यूज की। जैसे मैंने आपको पहले बताया, स्नीजिंग, रनिंग नोज़, एलर्जिक रिएक्शन एंड इचिंग के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। यह मेडिसिन अल्कोहल के साथ अनसेफ है, इसलिए आप इसके बारे में अवेयर रहें। अब बात करते हैं मार्केट पर यह किस कीमत पर उपलब्ध होती है। तो फ्रेंड्स, एक स्ट्रिप जिसमें 10 टैबलेट्स होती हैं, यह टैबलेट का स्ट्रिप मार्केट में 165 रुपीज़ में उपलब्ध है। अब बात करते हैं अगर मोंटेयर एलसी टैबलेट आपको ना मिले तो आप ऐसे कौन से ब्रांड हैं जो ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मोंटीकेयर एलसी टैबलेट जिसे बायोटेप्स लाइफ साइंसेस प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, मोंटेक एलसी टैबलेट जिसे सन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, मोंटिकाप टैबलेट जिसे मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, लिवोसेट एम टैबलेट जिसे हेट्रो ड्रग्स लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, एवं मोंटिना एल टैबलेट जिसे अरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। मोंटेयर एलसी टैबलेट ना मिलने की स्थिति में आप इन टैबलेट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं मेडिसिन के प्रमुख साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, मोंटेयर एलसी टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट में जी मिचलाना, उल्टी आना, चक्कर आना, दस्त का लगना, मुंह का सूखना, सिर दर्द होना, स्किन में रैशेस आना एवं फ्लू लाइक लक्षणों का होना एवं थकान और नींद का आना कुछ साइड इफ़ेक्ट में है। अब बात करते हैं मोंटेयर एलसी टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें। तो फ्रेंड्स, इस दवा को डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक एवं अवधि के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। इसे साबुत निगलना चाहिए। इसे चबाना या कुचलना या तोड़ना नहीं चाहिए। मोंटेयर एलसी टैबलेट भोजन या भोजन के बिना भी लिया जा सकता है, परंतु एक निश्चित समय पर लेना अधिक उपयोगी होता है। अब बात करते हैं मोंटेयर एलसी टैबलेट कैसे काम करता है। फ्रेंड्स, मोंटेयर एलसी टैबलेट दो दवाओं का कॉम्बिनेशन है, लिवोसिट्रिजिन एवं मोंटिल्यूकास्ट, जो स्नीजिंग यानी छींक आना, नाक बहना एवं त्वचा में होने वाली खुजली जो कि एलर्जी कारण से उत्पन्न हुई हो उसको दूर करने में बहुत प्रभावशाली होता है। लिवोसिट्रिजिन एक एंटी एलर्जिक एजेंट है जो केमिकल मैसेंजर्स को ब्लॉक करता है, जो नाक बहना, छींक आना, आँख से पानी आना एवं त्वचा में खुजली होना जैसे रिएक्शंस को बढ़ाता है। ऐसे केमिकल मैसेंजर्स को निकलने से रोकता है, जिसके कारण इन लक्षणों में आराम होता है। मोंटिल्यूकास्ट एक ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट है जो कुछ अन्य केमिकल्स को ब्लॉक करता है, जो कि जिसके कारण इन्फ्लेमेशन रिड्यूस होता है, नोज़ के एयरवेज क्लियर होते हैं और यह मेडिसिन सिम्टम्स को इम्प्रूव करती है। अब बात करते हैं मोंटेयर एलसी टैबलेट के लिए विशेषज्ञों की क्या सलाह है। तो आपको मोंटेयर एलसी टैबलेट का इस्तेमाल वाटरी आइज, स्नीजिंग, रनिंग नोज़ एंड कफ के लिए करना चाहिए। डॉक्टर के द्वारा सुझाई गई मात्रा में इस मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने के दौरान ड्राइविंग पर विशेष रूप से नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि यह मेडिसिन नींद उत्पन्न करती है। मेडिसिन लेने के आगे या पीछे अल्कोहल यानी शराब का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह नींद को बढ़ाता है। यह ड्राई माउथ करता है, जिसके कारण बार बार आपको प्यास लग सकती है, इसलिए पर्याप्त मात्रा में पानी का
उपयोग करते रहें। 3 दिन के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करना बंद कर देना चाहिए। अब बात करते हैं मोंटेयर एलसी टैबलेट से संबंधित कुछ चेतावनियों के बारे में। मोंटेयर एलसी टैबलेट संबंधित चेतावनियों के लिए आपको शराब का इस्तेमाल इसके दौरान नहीं करना चाहिए। यह गर्भावस्था के दौरान एक सुरक्षित मेडिसिन है। स्तनपान के आंकड़े सीमित उपलब्ध है, अतः डॉक्टर से संपर्क करें। ड्राइविंग के लिए यह सजेस्ट किया जाता है कि इस टैबलेट को लेने के दौरान ड्राइविंग का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि यह मेडिसिन डलनेस, डिजीनेस, ड्राउजीनेस पैदा करती है। स्लीपी व्यक्ति फील करता है, अपने आप को थका हुआ महसूस करता है और अलर्टनेस डिक्रीज हो जाती है, इसलिए किसी भी प्रकार के दुष्परिणाम हो सकते हैं। अतः टैबलेट खाने के पश्चात ड्राइविंग से बचना चाहिए। अब बात करते हैं किडनी एवं लीवर से किसी भी प्रकार के अगर रोग हों तो डॉक्टर से संपर्क करें एवं उनके सलाह के बाद ही मेडिसिन का इस्तेमाल करें। फ्रेंड्स, मोंटेयर एलसी टैबलेट के संबंध में अक्सर पूछे जाने वाले कुछ प्रश्नों के बारे में। मोंटेयर एलसी के भंडारण और निपटान के लिए क्या निर्देश हैं? इसके निर्देश जैसे सामान्य सभी मेडिसिन के रहते हैं। यह उसे कंटेनर एवं पैक में रखें जिसमें यह आया हो। उपयोग के बाद कसकर इसे बंद करना चाहिए। लेबल या पैक पर उल्लेखित निर्देशों के अनुसार इसका इस्तेमाल करना चाहिए। एक्सपायरी डेट के मेडिसिन का सुनिश्चित करें कि इसका निपटान सुरक्षित तरीके से किया गया है एवं पालतू जानवर, बच्चों या अन्य लोगों के द्वारा नहीं खाया गया है। मोंटेयर एलसी के उपयोग से नींदापन या नींद आ सकती है क्या? जिसका उत्तर है कि हाँ। मोंटेयर एलसी का सबसे आम दुष्प्रभाव नींद का आना है। ड्राइव नहीं करना चाहिए, भारी मशीनरी नहीं चलाना चाहिए, अन्य गतिविधियों में संलग्न रहें जिन्हें आपके पूर्ण ध्यान की आवश्यकता है जब तक कि डॉक्टर आपको यह न कहे कि आप ऐसा कर सकते हैं। शराब नहीं पीना चाहिए या अन्य केंद्रीय तंत्रिका तंत्र अवसाद जैसे कि खांसी और सर्दी की दवाइयाँ इसके साथ नहीं लेना चाहिए। इसके अलावा कुछ दर्द निवारक दवाइयाँ लेने से बचना चाहिए जो आपको सोने में मदद करती हैं, क्योंकि साथ में मिलकर वह गंभीर नींदापन उत्पन्न कर सकती हैं, जिससे आपके गिरने या दुर्घटनाएं होने की संभावना बढ़ जाती है। अगला प्रश्न, क्या एलर्जी के लक्षणों से राहत मिलने पर मोंटेयर एलसी को बंद कर देना चाहिए? जिसका उत्तर है नहीं। मोंटेयर एलसी को डॉक्टर के द्वारा सलाह के अनुसार जारी रखना चाहिए। यदि आप इस दवा को किसी दुष्प्रभाव का अनुभव करते हैं या एलर्जी के लक्षण बिगड़ जाते हैं तो पुनर्मूल्यांकन के लिए डॉक्टर से अवश्य परामर्श करें। अगला प्रश्न, क्या मोंटेयर एलसी के उपयोग से मुंह सूखता है? इसका उत्तर है हाँ। मोंटेयर एलसी के उपयोग से मुंह सूखता है। यदि आप मुंह सूखने का अनुभव करते हैं तो अधिक पानी पिए। दिन के दौरान नियमित रूप से घूंट घूंट करके पानी पीते रहें और रात में बिस्तर पर थोड़ा सा पानी रखें। अगर आपके होंठ सूखते हैं तो आप लिप बाम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला प्रश्न, क्या मैं मोंटेयर एलसी लेते समय शराब पी सकता हूँ? इसका उत्तर है नहीं। मोंटेयर एलसी को लेते समय शराब न लें। शराब पीने से मोंटेयर एलसी के कारण उनींदापन एवं नींद की गंभीरता बढ़ जाती है एवं दुष्प्रभाव उत्पन्न हो सकते हैं। अगला प्रश्न है, यदि उच्च खुराक में लिया जाए तो क्या मोंटेयर एलसी अधिक प्रभावशाली होगा? इसका उत्तर है नहीं। सिफारिश डोज की तुलना में अधिक नहीं लेना चाहिए मेडिसिन को। यह अधिक प्रभावी नहीं होगा, बल्कि अन्य दुष्प्रभाव बढ़ सकते हैं। यदि आपके लक्षण गंभीर हो रहे हैं तो डॉक्टर से पुनः परामर्श अवश्य करें। इसके बाद मोंटेयर कंट्रोल लाइन क्या है? जिसका उत्तर है मोंटेयर एलसी 2 दवाओं का एक मिश्रण है जिसमें मोंटेलुकास्ट और लेवोसिट्रिजिन होता है। लेवोसिट्रिजिन एक एंटी एलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों जैसे कि नाक का बहना, छींकना, आंखों से पानी आना, खांसी आना और खुजली में राहत मदद करता है। यह शरीर में रसायनों को कम करके काम करता है जो एलर्जी के लक्षण पैदा करते हैं। मोंटेलुकास्ट एक अन्य रासायनिक संदेशवाहक ल्यूकोट्रीन है जो कि इसे अवरुद्ध करता है एवं वायुमार्ग और नाक में सूजन को कम करता है एवं आगे के लक्षणों को राहत देने में मदद करता है। एक बात और कहना चाहता हूँ, दवाओं से संबंधित यह विवरण सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है। किसी भी दवा का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह बहुत आवश्यक है। सेल्फ मेडिकेशन ना करें, यह हार्मफुल हो सकता है। तो फ्रेंड्स, यह था एक छोटा सा वीडियो टैबलेट मोंटेयर एलसी के ऊपर। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को प्रमोट करने में प्लीज़ हेल्प करें।
इस वीडियो में बस इतना ही। किसी अन्य नए टॉपिक के साथ बहुत जल्दी आपके सामने होगा। तब तक के लिए बस इतना ही। आपका दिन शुभ हो। गुड बाय। जय हिंद।